जूते ऐसे अगली जूते जो कभी आपको पहनने नहीं चाहिए, आउट ऑफ फैशन, आउट ऑफ वर्ल्ड, आउट ऑफ डस्टबिन में है वो अभी, बट तुम अभी भी पहन रहे हो। सबसे पहले स्पोर्ट शूज मेरे भाई रिक्वेस्ट है, सिर्फ जिम में पहन लो। जिम से मार्केट तक जा रहे हो ना जूस पीने, तब भी मत पहनना, कोई और जूते पहन लेना प्लीज, रिक्वेस्ट है। और दूसरे फॉर्मल वाले इस टाइप के राउंडेड एजेस, राउंड एज मतलब इस जमाने में ये चलता है क्या, जो लोग पहनते हैं ना ये हद है यार, इस टाइम ये पहन रहे हो। तीसरी चीज ये क्रॉक्स, कॉन्स्टिपेशन फील करवा देती हो जब मैं लोगों को देखता ना क्रॉक्स पहन के